जी मैडम। आपसे एक बात पूछूं, बुरा तो नहीं मानोगे? नहीं नहीं, पूछिए। भैया आप पढ़े लिखे दिखते हो, सही दिखते हो, फिर आप ये रैपिडो क्यों चलाते हो? मैडम बहुत ही पुरानी कहानी है, बट आप पूछ रहे हो तो बता ही दे रहा हूँ। एक्चुअली मेरी एक गर्लफ्रेंड थी, तो वो जाते हुए मेरे से एक बात बोल के गई कि मेरी तरह तुम इस शहर में एक ही बंदी नहीं घुमा पाओगे। अच्छा। तो मैंने भी तैश में बोल दिया कि एक क्या तेरी तरह इस शहर में 10-10 लड़कियां घुमाऊंगा, वो भी डेली। तब से रैपिडो चला रहा हूँ।